मुस्कान स्टार्ट कर दीजिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بارك الله في جزاكم الله خيرا كثيرا. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز ماؤں، پیاری بہنوں، پیاری بیٹیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان شاء اللہ آج ہم کبائر میں سے ترک حج کے تعلق سے پڑھیں گے، کبائر میں سے ترک حج کے تعلق سے پڑھیں گے. کبیرہ گناہ جو ہم پڑھتے آ رہے ہیں، اس کا سلسلہ جاری ہے. تو یہ کبیرہ گناہوں میں، کبائر میں، یعنی عبادات سے متعلق کبائر کیا ہوتی ہیں، یعنی کون سی ایسی چیزیں ہیں جو عبادات میں کبائر ہو جاتا، یعنی بڑا گناہ ہو جاتا. ایک ہے عبادت، جیسے نماز عبادت ہے، ویسے ہی حج بھی ایک عبادت ہے. اگر کوئی ترک حج کرتا ہے، یعنی حج نہیں کرتا، تو پھر وہ کبیرہ گناہ کرتا ہے. جو حج نہیں کرتا وہ کبیرہ گناہ کرتا ہے. آگے پڑھتے ہیں، جیسے کہ ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی حج کے تعلق سے آیات تلاوت کی گئی نا، ابھی آیت نمبر 97، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتَ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ لَهَا غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. تو یہ جو آیت پڑھی گئی اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اور اللہ کے لیے لوگوں پر بیت اللہ کا حج کرنا فرض ہے، جو بھی وہاں پہنچنے کی استطاعت رکھے تو وہ حج کرنا چاہیے اسے. جو شخص انکار کرے تو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سارے جہانوں سے بے نیاز ہے. فإن اللہ غنی عن العالمین، یعنی اللہ تو بے نیاز ہے، آپ آئے نہیں آئے، یعنی اللہ نے تو دعوت دی آپ کو آنے کی، دعوت دینے کے بعد قبول کرنا چاہیے. اگر کوئی بندہ قبول نہیں کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ اللہ غنی علی العالمین، یعنی عن العالمین، یعنی اللہ تو سارے عالمین سے بے نیاز ہے، یعنی آپ کا آنا اس کے لیے کوئی اللہ کی کبریائی میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا، نعوذ باللہ، یا پھر آپ کے نہیں آنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. دیکھیے، ایک انسان کہتا کہ کسی کو دعوت دیے اور وہ نہیں آئے، تو کیا بولتا انسان کہ ارے ہم نے تو دعوت دے دی، آیا نہیں آیا نہیں ہم کو فرق نہیں پڑتا، ہے نا، ہم نے تو بلایا. لیکن اگر کوئی نہیں آتا ہے، منہ موڑتا ہے، تو ہم کیا بولتے کہ مطلب ارے ہم نے تو بلایا، اتنا مطلب جیسے طریقے سے بلانا تھا اس طریقے سے بلایا، لیکن وہ بندہ نہیں آ رہا ہے تو اب اس کی مرضی ہے، بھلے ہم کو کوئی فرق پڑتا، سب آ رہے کوئی نہیں آیا، تو پھر دعوت رکتی کیا؟ اس سے رکتی کیا؟ نہیں رکتی نا، دعوت تو ہو جاتی ہے کمپلیٹ. کون سی بھی چیز رہنے دو، کوئی کام ہے، لوگ آ رہے ہیں، کچھ لوگ نہیں آئے، کوئی لوگ نہیں آئے، تو پھر کام نہیں رکتا. اب جیسے ہمارا درس قرآن ہے، کوئی نہیں آنے سے درس قرآن رکتا ہے؟ نہیں. اگرچہ آپ 8-10 بھی ہوتے تو درس قرآن ہو جاتا، یعنی درس حدیث، درس قرآن، جو بھی ہمارا اجتماع ہے وہ تو ہو ہی جاتا ہے، آن لائن بھی آف لائن بھی چلتے رہتا الحمدللہ. بہرحال اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو حج کے لیے دعوت دی، کہا کہ تم آؤ جس کے پاس استطاعت ہے، اور یہ بھی نہیں کہا کہ کمپلسری ہے، اب حج کرنا فرض ہے، تم کچھ بھی کرو، گردے بیچو، لیکن آنا ہی آنا ہے. اگر ایسے کہہ دیتے سبحان اللہ، یعنی ایسا کچھ حکم ہو بھی سکتا نا، ہو بھی سکتا کہ ایسا کوئی اللہ تعالیٰ ڈال دیتا حکم کہ نہیں وہاں پہ کمپلسری تم کو آنا ہے، اس کے لیے چاہے تمہیں کچھ بھی کرنا پڑے، محنت کرو، کچھ بھی کرو، اگر کسی کے پاس استطاعت نہیں ہے تو پیدا لاؤ لیکن آؤ، ایسے کہہ سکتے تھے نا اللہ سبحانہ وتعالیٰ، ہے نا، آپ پیدا لاؤ لیکن آؤ. لیکن اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ من استطاع الیہ سبیلا،
जिसके पास रास्ते की इस्तेदात हो, सफरे हज का जो खर्च होता है वो खर्च जिसके पास हो। तो सुभान अल्लाह, अल्लाह ने तो इतनी सहूलतें दी, अब लोग एक दीवानेपन की हरकतें करते हैं, पैदल जा रही, साइकिल पे जा रही, जरूरत नहीं है उस चीज की। जो चीज को अल्लाह ने फर्ज नहीं किया वो अपनी तरफ से हमें नहीं करना है। उससे क्या होता है कि एक यानी लोग समझते बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जो जो कंट्री से उन्हें गुजर रहे हैं, फूला पिना रही, तमाशे कर रही, वीडियो डाल रही, पैदल हज जा रहे, जा रहे, जा रहे, कौन जाओ बोला भाई। उसके बजाय अच्छा काम कर सकते थे ना, सुभान अल्लाह। उसके बजाय कई ऐसे लोग हैं जिनको दीन के बारे में नहीं मालूम, तो वो टाइम जो उतना सारा पैदल गए, उतने टाइम में उन्हें दीन सीख के सिखा सकते थे ना। जज्बा है वाकई में कुछ अल्लाह के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए कुछ करना है, तो वो टाइम में आप इल्म हासिल कर लिए, लोगों तक पहुंचाइए, और वो जरूरी है। उसके बजाय पैदल हज करें, बोले कि वाह क्या ग्रेट है भाई पैदल हज करे, अरे क्या ग्रेट है भाई साइकिल पे हज करे। वो साइकिल पे हज करना, पैदल हज करना कोई अच्छी बात नहीं है ना, अप्रिशिएट करने वाली बात है, बट डोंट शेयर दैट कि आप जो है ना शेयर करते जा रहे कि अरे देखो देखो पैदल हज करे, शेयर कर रहे, तो ये शेयर भी नहीं करे। सो फितना है, दीवाने चाले है सिर्फ, यानी एक क्या कहते हैं उसे, शो ऑफ है, या फिर जो भी है अल्लाह आलम जो भी उनकी निया है। लेकिन क्या है कि ऐसे काम नहीं करने हैं हमें, ऐसे काम हमें नहीं करने हैं। तफसहू फिल मजालिस, मजलिस में कुशादगी अख्तियार करिए। आप लोग इधर आ गए तो आने वालों को जगह दे सकते हैं, मतलब बैठिए। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने हज का जो हुक्म दिया है वो ये है कि अल्लाह तबारक व ताला अपने घर की तरफ दावत देता है, और तर्क हज गुनाह कबीरा है। जिसके पास इस्तेताअत रहने के बावजूद हज नहीं करता, जैसे कि हमने अभी कुरान की आयत पढ़ी कि अल्लाह ताला फरमाता है कि लोगों पर बैतुल्ला का हज फर्ज कर दिया गया, ये फर्ज है। फर्ज समझते ना, जैसे नमाज फर्ज है वैसे ये फर्ज है, तो ये फर्ज है, हज भी फर्ज है। और हदीस आती है कि उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, मैंने इरादा किया कुछ आदमियों को शहरों में भेजूं और वो देखें कि जिन लोगों को हज की ताकत है और इन्होंने हज नहीं किया, इन पर जुजिया मुकर्रर करूं। क्या बोले उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, जी में आता है कि लोगों को हज के तरफ बुलाऊं और वो अगर हज पर नहीं आए तो मैं उनके ऊपर टैक्स डाल दूं। बोले इस्तेदात है हज की लेकिन नहीं आ रहा बंदा, तो उसके लिए बोले कि मैं ऐसा जी में आता कि उसके ऊपर टैक्स डाल दूं। बच्चों को दे रहे पानी ठीक है, खवातीन थोड़ा सा सबर करें तो 1 घंटे का रोजा रहे इंशाल्लाह, वरना डिस्टर्ब होगा बीच बीच में, ठीक है। अच्छा तो क्या फरमाते उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कि उन पर जुजिया मुकर्रर करूं, ऐसे लोग मुसलमान नहीं है, ऐसे लोग मुसलमान नहीं है, ऐसे लोग मुसलमान नहीं है। कौन लोग मुसलमान नहीं है? जो हज की इस्तेताअत रखने के बावजूद हज पर नहीं आते, जो लोग हज की इस्तेताअत रखने के बावजूद हज पर नहीं आते। वालेकुम अस्सलाम तलाई बरकात। हज के इस्तेताअत रहने के बावजूद हज पर नहीं आते तो उनके लिए ये वईद आई है। देखिए देर से आने वाले डिस्टर्ब नहीं करें, बराए मेहरबानी जल्दी जल्दी जहां जगह मिले बैठ जाएं इंशाल्लाह। चलिए औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तो ये तर्क हज के ताल्लुक से एक कुरान की एक आयत पढ़ी हमने, एक हदीस देखी। अब इसमें क्या पता चला हमें कि हज को तर्क नहीं करना, हज की जिसको इस्तेदात है कर लेना है। अब थोड़े से सवालात जो लोगों के आमतुन नास के आते हैं सवालात, वो ये कि हज हज है मतलब करना है, पैसा भी है, सब है, हज के पैसे भी रखे हुए है, लेकिन बेटी की शादी नहीं हुई। क्या हुआ? बेटी की शादी नहीं हुई, लिहाजा हज नहीं कर रहे, उन्होंने रुके हुए है। और ऐसे एक नहीं दो नहीं, हजारों लोग हैं, नऊज़ु बिल्ला। ये कौन सी शरीयत है समझ में नहीं आता, यानी मतलब ये कौन से पैगंबर की शरीयत को फॉलो कर रही या फिर किसको फॉलो कर रही समझ में नहीं आता कि एक जवान बच्ची है पहले उसकी शादी होना तो फिर हज करना है, वरना हज नहीं करना। अच्छा कहीं जाना है 1 महीने के लिए, 15 दिन के लिए, शोहर भी जाएंगे, बीवी जाएंगे, घूमने जा रहे हैं, इधर जा रहे, सब जगह जाएंगे, जवान बच्ची को घर में छोड़ के जाएंगे, क्योंकि बहन भाई हैं, सब है, महरम दादी है, दादा है, चाचा है, जो भी है, यानी महरम रिश्तेदार हैं उसके, और यहाँ वहां तो जाते हैं, हज नहीं करना बोले के बच्ची की शादी हुए तक हज नहीं करना। तो ये रुकावट कहाँ से आई शरीयत में? ये जहालत है, ये शरीयत नहीं है, जहालत है।
ऐसी चीजें पहले हम भी सुनते थे और लोग भी बोलते थे तो हम समझते थे कि सही है, लेकिन बाद में जब तहकीक करने के बाद पता चला कि शरीयत में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है, बेटी की शादी से, घर बनाने से, फला फला चीजों से, कोई चीजों से हज की रुकावट का ताल्लुक नहीं है। तो हज की रुकावट का ताल्लुक नहीं है, हज फर्ज है, और अल्हम्दुलिल्लाह अगर साहिब इस्तेदात है उनके पास यानी पैसा है तो फिर फौरी हज कर लेना चाहिए। अच्छा, और भी क्या होता, लोग समझते कि थोड़ा एज हो जाने दो, थोड़ा एज हो जाने दो उसके बाद फर्ज हुआ समझते। हज के लिए बलागत है, मुसलमान है और बालिग है, फौरी हज कर लेना है, उसके पास पैसा है तो। अब देखिए, हम जब भी मतलब देखते हैं ना हाजियों को, सऊदी अरब में जब हाजियों को देखते हैं, मक्का मदीना में, जब मदीना में, तो मदीना तो हज के अरकान में से शामिल नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जियारा के लिए तो जाते हैं जरूर, वो बड़ा सवाब है। लेकिन हज कहाँ होता है? मक्के में ही होता। अच्छा, बाज लोगों को इतना भी नहीं मालूम। अब कोई हज मक्के में हज करा, वहां पे मीना, अरफात, मुजदलिफा और तवाफ जियारा, तवाफ विदा पूरा हो गया उसका, वहां हज कर लिया फॉर एग्जाम्पल, चले गया वो मदीना नहीं गया, तो उसका हज होता नहीं होता? अच्छा, होता बोलने वाले हाथ उठाइए, पहले देखेंगे कितने हैं। अच्छा माशाल्लाह, नहीं होता बोलने वाले हाथ उठाइए, देखेंगे कितना है। मदीना नहीं गया वो तो हज नहीं होता उसका। बारकल्ला माशाल्लाह, हो जाता हज उसका, हो जाता है, मदीने से हज का कोई ताल्लुक नहीं, ना उमरे का भी नहीं है। हाँ ये है कि आप वहां तक जा रही, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर को नहीं जाएंगे, मदीनतुन नबी, तो फिर ये महरूमी है, जाना चाहिए। लेकिन कुछ ऐसी चीजें हो गई, खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे कि कुछ बड़ा हादसा कुछ भी हो गया, या फिर कुछ ऐसी अर्जेंसी आ गई, ठीक है हादसा नहीं है, कुछ भी अर्जेंसी आ गई और उनको फौरी जाना पड़ा, बाद में आ जाएंगे मदीना ही निकल गए, तो बोले हाँ, बोले के मदीना ही नहीं गए, इनका हज कैसा होगा? तो वैसे नहीं होता। उमरा हो, उमरा परसों एक साहब से मैंने सुना, अच्छी खासी दीनी नॉलेज भी है उनको, लेकिन अचानक से बोले के अरे नहीं मदीना नहीं गए, तो फिर उमरा कैसा होता? बोले तो बोले मदीने का उमरे से क्या ताल्लुक है? मदीने से उमरे का ताल्लुक नहीं है, उमरा वहीं पे है मकिफ। तो बहरहाल ये जो हज के अराकीन है वो अदा करता बंदा मक्कतुल मुकर्रमा में अदा करता है, और वो जब हम देखते हैं वहां पर हाजियों को देखते हैं, तो इंडिया के लोग हुजाज में तकरीबन जुआफा, मरने के करीब रहते वो लोग आते, और वो तो तकलीफ है, यानी बोले इंडिया के हाजियों को कुछ भी ख्याल नहीं करे, बोले आ, आ, इतने सारे हाजी मर गए, कैसा इंतजाम है? अरे मरने के वक्त में तो मरेंगे नहीं, ऐसे वक्त में जा रही जब पूरी तरीके से जाने के लिए बाकी है, एक खबर में है पैर और एक दुनिया में, जब जा रहे क्या बोलते, सारी जिम्मेदारियां हो गए, अब हज करना। इसे जिम्मेदारियों से कोई ताल्लुक नहीं है हज का। हज कहते मनी सता इलैहि सबीला, जिसके पास रास्ते की ताकत हो, जिसके पास रास्ते की कुवत हो, यानी उसके पास कुवत है, ताकत है, पैसा है, खलास। एज नहीं है उसके लिए कि मतलब तुमको, हाँ फर्ज फराइज कब करना है, मतलब बलौगत के बाद, ये तो अंडरस्टूड बात है, कोई छोटे बच्चे पे तो फर्ज नहीं होता हज, ये तो बात अंडरस्टूड है, बड़े बालिग पर ही होगा, नमाज फर्ज नहीं तो हज भी नहीं होगा, तो बालिग होना शर्त है और पैसा होना उसके पास, बस खलास चले जाए हज को। अब देखेंगे दूसरे कंट्रीज के लोग, देखिए तकरीबन जवान लोग रहते हैं हज करने वाले, और हमारे कंट्री के देखो तकरीबन अब शऊर आ रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, पहले एक बदनाम थी ये बात, यानी गलत बात पूरी तरफ फैली हुई थी, क्या बोल के पूरी जिम्मेदारियां होने के बाद हज को जाना है बोले, और पूरे जईफ लोग जाते थे पूरे हज को, लेकिन अभी नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, थोड़ा कम है, लेकिन फिर भी मैक्सिमम देखेंगे आप इतनी जईफ हालत और इतने परेशान हाल, और बोलते कि मतलब नहीं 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 अब आखिरी वक्त हज कर लेना है, बोले लास्ट काम हज को रखते, तो नऊज बिल्ला ऐसा नहीं है, मन इस्तता इलैहि सबीला, जो इस्तेतात रखता है उसे फौरी हज करना चाहिए, वरना तो उमर रज़ी की वईद सुन लीजिए क्या कहते हैं, कि मुझे जी में आता है कि पूरों को हज की मनादी जब होती है, हज के दिन आते हैं, तो मैं जाऊं और एक एक को पकड़कर जो हज को नहीं जा रहे हैं उनको बोले के टैक्स डालू उनके ऊपर, जुजिया डालू। तो ये था तर्क हज कबीरा गुना, इसके बाद है तर्क जिहाद भी कबीरा गुना है, तर्क जिहाद, जिहाद से रुक जाना, जिहाद को रोक देना। अब जिहाद में हिस्सा ना लेना वाला या जिहाद में शिरकत की तमन्ना ना करने वाला हालत निफाक में मरता है। हदीस है अन अबी हुरैरा रضي अल्लाह अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات ولم يغزو لم يحدث به نفسا
مات على شعبة من نفاق. إنا لله وإنا إليه راجعون. مسلم کی حدیث ہے میری بہنوں، اس میں بتلایا جا رہا ہے کہ جو شخص ایسی حالت میں فوت ہوا کہ اس کے دل میں بھی خواہش نہیں ہوئی، وہ اپنی زبان سے اللہ کو یہ نہیں بولا کہ اللہ تعالیٰ مجھے جہاد میں شرکت کی موقع عطا فرما، جہاد میں شرکت کا موقع عطا فرما، اللہ مجھے مجاہدین میں شامل کر لے، اللہ میری شہیدی مرتبہ مجھے ملے. یہ شہادت اور غزوے کا اس کے، یعنی اللہ کی راہ میں لڑنے مرنے کا اس کے اندر جذبہ نہیں ہے، تو پھر وہ حالت نفاق پہ مرا بلے. یعنی حالت ایمان پہ بھی اس کی موت نہیں ہوئی، حالت نفاق پہ اس کی موت ہوئی. تو دیکھیں کتنی کتنی ہماری ایسی بہنیں علم حاصل نہیں کرنے کی وجہ سے، اللہ کے کلام نہیں سننے کی وجہ سے ایسی چلے گئے ہوں گے نا، بغیر مانگے اللہ سے کہ اللہ مجھے شہیدی مرتبہ دے. اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ تو بول لے کہ اللہ تیرے راہ میں مرنے مٹنے والا مجھے بنا دے، بس اور کیا ہے. یہ جذبہ ایمانی ہمارے اندر ہونی چاہیے. اور آج کیا ہے، اتنے یعنی کمزور دل مسلمان ہو گئے ہیں، اتنے کمزور دل مسلمان ہو گئے ہیں کہ جہاد کے نام سے بھی دور خوف. یہ کیا ہے، سوشل میڈیا کا ایفیکٹ ہے، سوشل میڈیا کا ایفیکٹ ہے، اور غیر مسلموں کا، یعنی جو اسلام کے دشمن ہیں، ایسے غیر مسلم جو اسلام کے دشمن ہیں، انہوں نے لوگوں کے ذہنوں میں یہ مسلط کر دیا کہ جہاد کا نام نہیں لینا بولے. تو آج دیکھیے جہاد کی آیتوں کے اوپر کوئی تفسیر قرآن نہیں ہوتی، جہاد کی فضیلتوں کے اوپر کوئی تفسیر قرآن نہیں ہوتی. بولے کہ نہیں پولیس والے پکڑ لیتے. کیوں پکڑتے بھائی؟ آپ قرآن میں جو بات ہے وہ بات بول سکتے. میں آپ سے نہیں، الحمدللہ 30 سال سے بول رہی ہوں، تقریباً 30 ایئر سے جب بھی ٹاپک آتی نا، اب جیسے مطلب ایسے نہیں کہ روزانہ جہاد کے اوپر درس دیتے بیٹھے، ویسا بھی نہیں نا، اب جیسے ٹاپک آتی ہے بیچ میں، جیسے قرآن کی آیتیں آتی ہیں، سورہ توبہ کی آیتوں میں جہاد کے بارے میں کتنا ہے، سورہ انفال میں جہاد کے بارے میں ہے، سورہ توبہ کے بارے میں، تو چھوڑ دیں گے، درس نہیں دیں گے. اس کا دینا چاہیے نا، دینا چاہیے، بولنا چاہیے. اب بولتے کہ تو کوئی ایک ہی ٹاپک پہ بول رہے ہیں اور دوسرے ٹاپک کو نظر انداز کر رہے ہیں، اس وجہ سے کہہ رہے نہیں بولے کہ جہاد کا نام نہیں لینا بولے. تو نعوذ باللہ، جہاد ایک بہت ہی پیاری چیز ہے، اتنی پیاری چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے قرآن میں کہ میں ظلم کو مٹانے کے لیے میں نے جہاد کو فرض کیا ہے. جہاد کیوں فرض ہوا؟ ظلم کو مٹانے کے لیے جہاد فرض ہوا ہے. اور وہ عورتیں اور وہ بچے جو اپنے گھروں میں اللہ سے دعائیں مانگ رہی کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھیج دے تاکہ ہم پہ یہ جو ظالم مسلط ہے یہ ظالم کو ہٹا سکے، اور مظلوموں کی اللہ تو سن لے جو دعائیں کر رہے ہیں، کمزور خواتین، کمزور مرد اور چھوٹے بچے، کمزور خواتین اور کمزور مرد جو دعائیں کر رہے ہیں، تو وہ ان کی دعاؤں کا مداوع جہاد ہے. اور وہ کس کے اوپر ذمہ ہے؟ میرے اوپر، آپ کے اوپر نہیں ہے. وہ کس کے اوپر ذمہ ہے؟ حکمرانوں کے ذمہ ہے. جو حکمران ہوتا نا، جیسے اسلامی مملکت کا جو حکمران ہوتا ہے وہ حکمران کے ذمہ ہے. حکمران کے ذمے جہاد کرنا لازم، وہ چاہیے کہ وہ اپنے سولجرز کو لے اور آگے آگے بڑھے، اسلامی فتوحات کرے. جیسے کہ ایک دور میں تھا، عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں، پتا ہے نا آپ کو، عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں تقریباً ساری دنیا فتح ہو گئی تھی، چند ممالک باقی تھے. ہر جگہ اسلامی حکومتیں تھیں، ہر جگہ امن و امان تھا. اسلامی حکومتیں وہ ہوتی ہیں جہاں امن و امان ہوتا ہے. اگزامپل دیکھ لیجیے، ہم روزانہ دیکھتے ہیں، روزانہ دیکھتے ہیں اگزامپل. حج عمرے کو جانے والے کبھی بولے کہ قتل ہو گیا تھا وہاں پہ ان کا، وہ عورت کا کڈنیپنگ ہو گئی تھی، بچہ کڈنیپ ہو گیا تھا. اتنا اشدام، 33 لاکھ رمضان میں جو پیپل جاتے، رمضان میں جو لوگ جاتے ہیں، 33-35 لاکھ 40 لاکھ لاکھ آف پیپل رہتے، بچے کڈنیپنگ نہیں ہوتی وہاں پہ. مطلب کوئی نعوذ باللہ عورت کی بے حرمتی نہیں ہوتی، کسی کا قتل نہیں ہوتا، کوئی جھگڑا کر کے گھسم پٹی نہیں کرتا کہ زخمی ہو جا رہا مارا. اتنے لوگ آ رہے ہیں نا ابھی، کسی کا جھگڑا، کسی کا یعنی قتل، کچھ بھی نہیں ہوتا نا، نعوذ باللہ. تو ایک اسلامی حکومت میں امن ہوتا ہے، اس کی ایک دلیل ہے ہمارے، ہے کہ نہیں ہے؟ آپ دیکھیے ہمارے ہندوستان میں، یا پھر دوسرے کنٹریز کی بھی مثال لے لیجیے. اب ہم یہاں رہتے ہیں تو ہماری یہ مثال بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے جان و مال تحفظ میں نہیں ہے، کیونکہ اسلامی حکومت نہیں ہے. یہ بیچاروں کو نہیں پتا کہ اسلام کیا ہے. اگر ان لوگوں کو پتا چلے کہ اسلام کیا ہے، کتنا امن ہے اس میں، اور کتنا کیا کہتے ہیں کہ بخا ہے انسانی زندگی کی، تو
वो चीज वो लोग एक्सेप्ट करेंगे। अरे हमको ही नहीं मालूम तो हम लोग दूसरों को क्या बताएंगे, हमें नहीं पता, ना हमें पता ना हमारे बच्चों को पता कि इस्लामी कानून क्या है। बोलते इस्लामी कानून भी है, हाँ है बिल्कुल है, बल्दिया का कानून है इस्लाम में, म्यूनसिपालिटी का लॉ, फिर क्या है वो क्या बोलते उसको, विरासत के मसाइल हैं, और आईली जिंदगी में जो झगड़े होते हैं लोगों के उसके मसाइल हैं, हर चीज का मसला कुरान और हदीस में है, हर चीज का मसला कुरान हदीस में मौजूद है। तो लोग इसको फॉलो नहीं करते, मैन मेड खवानीन को फॉलो करते हैं, तो डिस्ट्रॉय हो गया ना। यानी अगर कोई इंसान के लिखे हुए खवानीन पे अमल करेगा, इंसान को क्या मालूम अच्छा क्या है बुरा क्या है, इंसान का इंसान उतना अच्छा नहीं कर सकता ना जितना रब उसके लिए सही सोच सकता। हर किस्म के लोग रहते, हर किस्म का यानी मामला रहता, तो रब को बेहतर मालूम है कि हमारे लिए क्या कवानीन हो। तो इस्लामी कवानीन, इस्लामिक लॉ जो होते हैं वो परफेक्ट लॉ है, इतने परफेक्ट हैं कि आप बाजू में खरीब में मिसाल देख लीजिए कि हमारे यहाँ जो यानी सऊदी अरब जाते हैं लाखों की तैदाद में लोग, मुख्तलिफ कंट्री से वहां पे जाते, लेकिन सुभान अल्लाह इस्लामी कवानीन होने की वजह से वहां का जराय, मैं मक्के मदीने की बात नहीं कर रही हूँ बल्कि सारे सऊदी अरब में आप देख लीजिए जराइम का रेशो बिल्कुल जीरो है, बिल्कुल कम, इल्ला माशाल्लाह का पागल तो हर जगह होते कि कोई भी कत्ल कर दिया किसी का, इल्ला माशाल्लाह कहीं कहीं, लेकिन रेशो की बात बता रही, रेशो देखे परसेंटेज। आपको पता है अपने हिंदुस्तान में अल्लाह महफूज रखे सेकेंड में एक कत्ल होता, एक सेकेंड में, सारे हिंदुस्तान की बात करें, सारे हिंदुस्तान सेकेंड में एक कत्ल होता, और एक सेकेंड में कई रेप होते, कई यानी अलग अलग रिपोर्ट्स आते रहते, अलग अलग रिपोर्ट्स आते रहते कि एक सेकंड की बात बता रही हूं मैं, आप मिनट नहीं, मिनट तो बहुत होता, लांबा पूरा फिरने के बाद घंटा वो सेकंड्स का कांटा क्या होता, 1 मिनट होता, 60 सेकंड्स नहीं, एक सेकंड की बात बता रही हूं मैं, एक सेकंड में कई रेप होते हैं सारे हिंदुस्तान में। और आप देख लीजिए सालों में एक मरतबा होता, सालों, सेकंड्स किधर साल किधर, सेकेंड्स पूरे मिला के मिनट, मिनट पूरे मिला के घंटा, घंटे पूरे 24 मिला के एक दिन, फिर महीना साल, बहुत बड़ी बात है। सालों में एक केस आता है जुर्म का सऊदी अरब में, आप रेशो देख लीजिए, और अपने अपनी मुल्क का रेशो देख लीजिए, वजह क्या है, इस्लामी खवानीन। अच्छा, जो खवानीन के ऊपर अमल करना चाहता गैर मुसलमान भी रो रहा है ये कहकर, कह रहे हैं यहाँ पे तो कानून की कोई हैसियत ही नहीं, बड़े धज्जियां उड़ाई जा रही कानून की, लेकिन इस्लामी कानून वो होता है जिसकी धज्जियां नहीं उड़ा सकता बंदा, क्योंकि वो खुद मुसल्लत करने वाला खुद ऐसा होता है, इस्लामी कानून को मुसल्लत करने वाला वो होता है जो मोमिन होता है ना। तो बहरहाल ये कि जिहाद का मकसद ये होता है कि इस्लामी हुकूमतों का क्याम जो कि सब पर लाजिम है, हम दुआएं करें अपने बच्चों को भी ऐसे तैयार करें कि बच्चे आगे बढ़ के इस्लाम को पेश करें, लोगों को इस्लामी कवानीन की अहमियत बतलाएं, इस्लामी कवानीन की अफादियत बतलाएं, उसके फायदे बतलाएं, और सारी दुनिया में अमन अमान हो इंशाल्लाह। देखिए दो चीजें हैं जब होती, इस्लामी हुकूमतों में जो चीजें होती, जैसे उमर अजम के दौर में क्या हुआ था, सारी दुनिया पे इस्लाम फैल गया था, क्या करते थे वो लोग जब इस्लाम को पेश करते दूसरे कोई भी मुल्क के ऊपर जाके, मतलब एक इस्लामी हुकूमत है, बाजू का कंट्री इस्लामिक हुकूमत वाला नहीं है, तो उसको जाके बोलते थे कि देखो इस्लाम लाओ, इसमें अमन है, ये खवानीन है, ये ऐसा ऐसा है। अगर वो ला लिया, अगर वो वाकई में अच्छे दिल का है, अच्छे जहन का है, जालिम नहीं है, वो जालिम नहीं है, तो वो बोलता कि अरे वाकई में जबरदस्त खवानीन है, ये पूरी रियाया खुश रहेगी इसमें, और वो एक्सेप्ट कर लेता था। अब जो बदमाश होता, रियाया को उसको खुश करना नहीं है, उसके सारे पावर्स उसके ही हाथ में हो, उसको जुल्म करना है, तो उन्हें बोलता था नहीं मैं नहीं मानूंगा इस्लामी कवानीन को, बोले तुम आगे हमारे ऊपर हमला करेंगे, तुमको मार डालेंगे, फलां करेंगे। तो वो लोग बोलते थे एक ओहद, दो ओहद, तीन ओहद इंटीमेशन देते थे, नहीं सुने, हमला करते और उन लोगों को जेर करते, हराते, और फतह मुसलमानों की होती, और वहां पर इस्लामी हुकूमतें कायम हो जाती। इवन रियाया, आप हिस्ट्री देखना चाहिए अपने, है ना, हम ऐसी कौम है जो हमारा हाल क्या है, हमको हिस्ट्री नहीं मालूम है, हिस्ट्री हमारी हमको नहीं मालूम, हम क्या करते हैं, अच्छा हिस्ट्री नहीं मालूम तो हिस्ट्री क्या चीज़ है पता है आप लोगों को, हिस्ट्री यानी तारीख, तारीख यानी अपना माजी, ये बहुत अहम बातें बतला रही हूँ, गौर से सुनिए, दूसरों को भी बताइएगा, ठीक है।
माजी अपना पास्ट, एक एक पर्सन ऐसा है, एक आदमी, एक औरत कोई भी ऐसी है जिसको अपना माजी कुछ भी नहीं मालूम। माजी मतलब पास्ट, पास्ट नहीं मालूम उसको कि मतलब मैं कहाँ थी, कहाँ से आई, मेरा दोस्त कौन है, दुश्मन कौन है, माँ कौन है, बाप कौन है, कुछ भी नहीं मालूम। माजी पूरा डिलीट हो गया जहन से, होता ना बाजू खुद मार लग गया, कुछ भी डिलीट हो गया। अब उसका मामला कैसा रहता, आगे की जिंदगी, उसका प्रेजेंट और फ्यूचर, यानी उसका हाल और उसका मुस्तकबिल, दो भी कोलैप्स, बर्बाद। होता नहीं होता, किसी की याददाश्त पूरी चली गई। अब उसको समझाना पूरा, तुम्हारे दोस्त कौन है, तुम्हारे दुश्मन कौन है, तुम्हारा खाना क्या है, तुम्हारा पानी क्या है, तुम कैसे थे, तुम कहाँ से आए, तुम क्या हो, और उन्हें सुनते हुए भी आंख फाड़ के सुनेगी, ये एक बोल रही है, ये एक बोल रही है, क्या हो रहा मेरे साथ। अब फिर अच्छा सुन, समझा समझा के उसको कई साल उसके निकल जाते, जब हाल दुरुस्त करने करने में ही मरने के करीब हो जाता बंदा, है ना। तो ठीक उसी तरह मिसाल समझ लिए, अब मैं आपको एक मिसाल दूंगी, बहुत उम्दा बात है ये, जहन नशीन कर लीजिए, जहन नशीन कर लीजिए, क्या कह रही हूँ गौर से सुनिए। ये जो माजी, किसी का पास्ट अगरचे डिलीट हो गया, उसको नहीं पता कुछ भी, तो हाल और मुस्तकबिल उसका बहुत डेंजर है कि नहीं है। तो वैसे ही हमारी तारीख, हमको नहीं पता कि हम कौन हैं, हम कौन हैं, हम मुसलमान कौन हैं, हमारी तारीख हमको नहीं पता। तो आज हमारा हाल भी बदतर है, मुस्तकबिल भी गया, हाल को सुधारते सुधारते मुस्तकबिल भी चले जा रहा। तो तारीख पढ़ना लाजिम है, कि हम अपनी हिस्ट्री पढ़ें, हम कौन थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे साथ मतलब क्या तोहफतुल इस्लाम हमें दिया, कैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को कायम किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खलीफा कौन कौन हुए, अबू बकर सिद्दीक हजन के दौर में क्या होता था, उसके बाद उमर फारूक रदिल्लाहु उनके दौर में क्या होता था, उसके बाद उस्मान गनी उनके दौर में क्या क्या डेवलपमेंट हुए। अरे सुबहान अल्लाह, आप देखेंगे एक एक मिसालें। अरे कुफ्फार लिए ना मिसालें, कुफ्फार मिसालें लेके बोला ना, मतलब गांधी का एक वो किताब में लिखा ना उसने, कि मैं मजबूर हूं ये कहते हुए कि लॉस में, यानी जो खवानीन होते हैं और उसके ऊपर पाबंदी जो होती है, वो मैं किसी गैर मुस्लिम, अपनी कौम का नाम नहीं ले सका, मैं मजबूर हूं कि इसमें मैं हजरत उमर का नाम लिखूं, बोला। तो ऐसे लोग गुजरे हमारे, हमको खुद नहीं पता हमारे लोग कौन थे, हम क्या करें, चिनचैन कौन था, बिनबैन कौन था, वो पूरे बच्चों के हाथों में दे दिए, अब उन्हें सुपरमैन कौन था, बैटमैन कौन था, पूरे फेक और इंसान को बर्बाद करने वाली चीजें वो बताने दे दिए हम, और बच्चा वो देख के मैं भी वैसी कार्टून बन जा रहे बच्चे। हमारी तारीख ना हमने पढ़ा, ना अपनी औलाद को पढ़ाया, नऊज़ बिल्ला। ऐसे नहीं करें, बच्चों को टाइम दे, बिठा के बच्चों को समझाए, बेटे हमारे, आपको पता है हमारे आबा अजदाद ऐसे थे, हमारे सलफ सालेहीन ऐसे थे, हमारे लोग ऐसे गुजरे, उनका उमर उमर रजन का मालूम आपको वाकया कैसा था, ऐसा था उनके दौर में, ऐसा होता था, उस्मान गनी के दौर में ऐसा था, अरे उमर रजन के दौर में तो सारी दुनिया पे आपको पता है इस्लाम छा गया था वाले। तो बच्चे भी पूछते, उनके इतने सारे सोल्जर्स थे, ऐसा करते थे, आप उनके अल्फाज में उनको स्टोरी सुनाइए, खुद पढ़िए, उन लोगों को बताइए। तो ये चीजें ऐसी है मेरी बहनों, ये अच्छा। तो क्या करते थे ये लोग, जब अमन अमान कायम होता सारे ममालिक ममालिक में, इसके बाद क्या हो गया, लोग इस्लाम को छोड़े, करके जिहाद कर दिए, इसके बाद क्या हो गया, आहिस्ता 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 डाउन हो गए, फिर कुफार का गलबा हो गया। उसके थोड़े साल बाद फिर क्या हुआ, सलाउद्दीन अय्यूबी के दौर में फिर उभरा इस्लाम, पूरी इस्लामी हुकूमतें फिर से आई, वो स्ट्रगल करे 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 उन्हें फिर इस्लामी हुकूमतें आई, फिर उसके बाद दौर नरम पड़ा, फिर क्यों हुआ, लोग ऐशो इशरत में मुलव्वस हो गए अपनी दुनिया में, मेरा क्या है, मेरी बच्ची का क्या होगा, मेरे बच्चे का क्या होगा, मेरा घर मेरा बार, वो जो है ना मतलब अपनी बौली के मेंढक बन के हम जो है ना बस अपनी अतराफ की इतनी दुनिया, बस मेरा ये हो जाना, सास से कैसा मुकाबला करूं, ननन से कैसा करूं, बाबज को क्या बोलना है, ये बड़े बड़े टारगेट्स है। अब उसमें घुल घुल के मर रहे, और वो पूरी चीजें एकदम घटिया सोच है, घटिया चीजें हैं, वो उसमें किच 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 कर लेते हुए जिंदगी अपनी खत्म, वहीं मर जाती, इसमें हो जा रहा, वसीउन नजरी नहीं है, वसीउन नजरी नहीं होगी तो फिर ऐसे सपूत पैदा ही कहाँ करेंगे जो इस्लामी हुकूमतें कायम कर सके, ऐसे औलादी कहाँ पैदा करे, औलाद भी वैसी कॉन्स्परेंसी वाली रहती, अम्मी उन्होंने क्या बोले थे, वो भावच क्या करे थे, ना मामी क्या करे, चाची क्या करे, उसमें चले जाती। तो ये हमारी औलादों को तरबियत करें, उनकी तालीम दें, और खुद भी ऐसे बने तो इफेक्ट होगा ना, हम ऐसे बनेंगी तो वो हमारा इफेक्ट लेंगी इंशाल्लाह, तो अल्लाह हमको हिदायत दे। तो बहरहाल ये कि ये सलाउद्दीन अय्यूबी के दौर में खूब उरूज पे आया था,
उसके बाद मोहम्मद बिन खासिम थे, ये तो नाम भी नहीं हमें नहीं मालूम, कि कई लोगों को हमारे ये नाम भी नहीं मालूम जिन्होंने अपनी जिंदगी लगा दी इस्लाम को कायम करने के लिए, अल्लाह के तौहीद को, कलिमे को बुलंद करने के लिए, कई नाम है ऐसे। तो बहरहाल आखिर में होते होते लास्ट में तुर्क ओटोमन एम्पायर थे ना, ओटोमन एम्पायर थे ना, क्या बोलते उसको, सल्तनत उस्मानिया, सल्तनत उस्मानिया कैसे कायम हुई थी, वो भी बहुत स्ट्रगल करे थे वो लोग, बहुत स्ट्रगल करे थे। तो बहरहाल ये तमाम चीजें, ये हिस्ट्री है हमारी, जिहाद कैसे हुआ था, कैसे लोग जिहाद करते थे, क्यों करते थे, हमें पता ही नहीं। हम खाली सोशल मीडिया के थ्रू हम समझ लिए कि जिहाद क्या है, सोशल मीडिया के थ्रू जिहाद है वो जिहाद नहीं है। असल जिहाद क्या है कि दुनिया में अमन अमान कायम करना, और किसके जरिए से, इस्लामी हुकूमतों के जरिए से, और ये काम किसका है, हुकूमतों का है। और हुकूमतों को मनवाने वाले कौन है, नौजवान नस्लें हैं, नौजवान नस्लें उनको पेश करें ले जाकर, देखो ये चीजें हैं। नौजवान नस्लों से मुराद ये तकबीर अल्लाह अकबर बोल के निकल गए, नहीं, उससे मुराद क्या है, उससे मुराद इंसान इल्म हासिल करे और हुक्मरानों को उस तरफ मुतवज्जा कराए, तो फिर हुक्मरान भी उस तरफ जाएंगे। तो बहरहाल ये कि कम से कम अपनी औलादों को दुआएं करते हुए ऐसे परवरिश उन लोगों को दे, जैसे था ना तातारी कौम का क्या मामला हुआ था, चंगेज खान आके पूरों को मार रहा, पूरे मुसलमानों को, इतना बुरा मारे, इतना बुरा मारे, और कब मारते मालूम है, जब हमारा ईमान कमजोर हो जाता। आपको पता है उस वक्त क्या हुआ था, तातारी कौम का मामला क्या था, देखिए आप हिस्ट्री उठा के देखिए, इसीलिए तो मैं बोल रही ना, हिस्ट्री पढ़ो, हिस्ट्री पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा तातारी कौम कौन थी, कैसे वो लोग आके, चंगेज खान कौन था, क्यों वो मतलब मुसलमानों का कत्लेआम कर, इस कदर कत्लेआम कि एक शख्स को बोलता था तलवार मारते मारते तलवारा टूट जाते थे, गर्दना काटते काटते, तो बोलता कि यहीं ठहर, अभी दूसरी तलवार लेके आ रहा हूँ, फिर मारूंगा तुझे, तो वह ऐसी ठहरा हुआ रहता था, और वो आता तलवार नहीं लेके उसको मारता था, मारे तक ऐसी ठहरा हुआ रहता था। तो ये बुजदिली जब कौम के अंदर आ जाती है तो मौत है, समझिए वो कौम की तबाही है जब बुजदिली आ जाती है, बुजदिली आ जाती है। अब देखिए हाल हाल में हम म्यांमार क्या है वो, उसमें देखे थे ना, जलाए थे पूरे मुसलमानों के घरों को जलाए थे रोहिंग्या में, तो कैसे देखे, मतलब अरे उन्हें इतना कमजोर है वो, खुद वो लोग शराब पीते, वो लोग क्या है गंदी गुटके उटके खाते, पान जर्दा वगैरह, तो उसमें वो है ही कमजोर ऐसे, मतलब गैस का तेल डालते डालते भी ऐसे ऐसे रुला करा, और ये है बेचारा ऐसे ऐसे कर रहा हाथ जोड़ के, मत मत जलाओ मेरे को, मत जलाओ मत जलाओ। अरे सुभान अल्लाह, मुझे तो बहुत गुस्सा आया उस मरने वाले मुसलमान पर, गुस्सा आया मुझे, क्यों, ये बुजदिली हमारी कौम की, जो आज हमारी कौम को हलाक कर रही, पलटा के मार के मरना ही है ना तुमको, मार के मरो ना, जब मरना ही है तुमको, एक एक को मार के मरेंगे तो दूसरा ही, ये लोगों की कुत्तों की मिसाल है, कुत्तों की मिसाल कैसी रहती, बड़ा आता आंग पे गौ करके हट करके जोर से बोलते क्या होता, भाग जाता। तो ये कुव्वत ईमानी हमारे पास नहीं है, ये जोर ही हमारे पास नहीं है। तो अल्लाह ने कहा ना, मुशरिक को नजीस कहा, कुत्ते को भी नजीस कहा, कहा कि नहीं कहा, तो ये जो नजासत है, ये जो नजासत है, ये जो नजीस कहा, मुशरिक को भी नजीस कहा, कुत्ते को भी नजीस कहा, तो देखे सिमिलैरिटीज क्या है इनमें, इनमें जो इस्लाम का दुश्मन है, जो हमला, और उन लोगों का कोई मकसद नहीं रहता, उन लोगों का मकसद बस फसाद फैलाना जमीन में, बर्बादी मचाना रहता, और साथ देने वाले कौन है, वो अपने ही लोग हैं, हाथ जोड़ के माफ कर दो, नको करो नको मारो, तो वो तो मतलब मुझे वो देखकर तातारी कौम की वो मिसाल याद आ गई कि अल्लाह हु अकबर, आखिर इतने कमजोर हम कैसे हो गए, इसलिए हो गए कि दुनिया हमारा नज़्बुलाइन है, आज दुनिया हमारा नज़्बुलाइन है, शादियों में खर्चे, वो छिल्ला करना, चट्टी करना, वो करना, वो मर गए तो इतने दिन करना, 3 दिन करना, 10 दिन करना, ये दो करे नहीं करे, क्या पकाए, उन्होंने आए तो क्या खिलाए थे, हमको जाके क्या खाना है, शॉपिंग कैसी करना है, सस्ते कपड़े कहाँ मिल रहे हैं, सस्ते चप्पल कहाँ मिल रहे हैं, यही जिंदगी हो गई, तो फिर वो चप्पल पड़ेगी है ना। अल्लाह ने तो ये नहीं कहा कि नऊज़ बिल्ला तुम जैसे भी रहो, मैं तुम्हारी तुमको ही जोरवर रखूंगा, नहीं कहा ना। तो बहरहाल ये कि जिहाद क्यों होता था, जिहाद की मसलहतें क्या है, और कब मुजाहिदीन कमजोर अगर पड़ गए, यानी जिहाद नहीं रहा लोगों के दिलों में दिमागों में, जिहाद की सही क्या कहते हैं कि मंजर कशी नहीं रही, तो फिर ऐसी तैयार ऐसी तबाह होंगी। अब पास तो बोल दिए जिहाद कुछ भी नहीं, जिहाद मतलब नफ्स का ही जिहाद है बस, खत्म, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि सिर्फ यही जिहाद है,
नफ्स का जिहाद है ये, अफजल जिहाद है, हकीकत है, क्योंकि जब तक नफ्स नहीं बनेगा मायल नहीं होगा, वो निकलेगा कैसे अल्लाह की राह में? मर मिटने का जज्बा उसके अंदर पैदा कैसे होगा? वो तो अव्वल है, वो तो शुरुआत है, सही है, लेकिन वही सब कुछ ऐसा नहीं है। जिहाद बिल सैफ भी है, जिहाद बिल निशान भी है, जिहाद बिल कलम भी है, जिहाद फिर नफ्स भी है, सब है। तो बहरहाल ये कि जिहाद की असल माना क्या है बंदे को समझना है। जब आप कुरान पढ़ेंगे, अहादीस पढ़ेंगे और तारीख देखेंगे अपनी के मुजाहिदीन कौन थे, तो तब पता चलेगा कि असल में जिहाद क्या है। तो तर्क जिहाद कबीरा गुना, ठीक है, ये एक हमने पढ़ा। आगे आता है तर्क अमल बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर। नेक्स्ट आता है अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर। जी, नेक्स्ट आता है अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, यानी नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना। अब ये इतना वास्ट फील्ड है ना, सुभान अल्लाह, बहुत बड़ी चीज है ये, बहुत बड़ी चीज है। और इसमें अगर इंसान हार गया ना, इसमें अगर इंसान हार गया तो नऊज बिल्ला। अब देखिए जिहाद बोलते परेशान होते ना, ठीक है, अब एक बात आती है अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर की, इससे किसको इंकार है? अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर किसे कहते हैं? नेकी का हुक्म देना, हाँ, नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना। तो ये जो अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर है, ये चीज क्या है? सुभान अल्लाह, जी, ये अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर क्या है? ये है नेकी का हुक्म देना और बुराइयों से रोकना। अगर कोई बंदा अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर का काम छोड़ देता है, तो ये भी गुनाह है, कबीरा, कबीरा गुनाह। फॉर एग्जाम्पल, हमारे घर में कोई गुनाह कर रहे, जान दो कितने भी बोले तो नहीं सुनता, पलट गए, कबीरा गुनाह कर रहे हैं आप, नेकी का हुक्म नहीं दे रही बुराई से, और नेकी का हुक्म, हाँ सब मालूम ही छे करना, मालूम ही है करना, कर लेते हो, बोलने की जरूरत नहीं, कि बोलना चाहिए, जरूरत पड़ती बाज वक्त बोलने की ना, कोई चीजों में ऐसा होता है कि बोलने की जरूरत पड़ती है, बोलना चाहिए। नेकी का हुक्म दें और बुराई से रोकें, ये काम जरूर भी जरूर करें, अपने खानदानों में, अपने खानदानों में, अपने दोस्त अहबाब में, खुद अपने घर में। अब बच्चा ये बोलता है कि नहीं घर में ही करे तो बहुत हो जाता, खानदानी जितना है सबको बोलते बोलते बस हो जाता, आई मोहल्ले में कहाँ जाएंगे, आई मोहल्ला ही जितना बड़ा है, बोलते बोलते वो तो सुनने वाले नहीं है, बोलना टाइम ही नहीं मिलता। अगर ऐसे सोचते बैठेंगे तो नहीं होता। आपको डिसाइड करना है कि मैं जितना इल्म हासिल करी मैं लोगों को बोलूं, बुरा मानो भला मानो। अब हम क्या करते, पूरा नाप तोल के काम शुरू करते, बोलना कि नहीं बोलना, क्यों नहीं? रास्ते से जा रही भैया आप, रास्ते से जा रही, कोई ऐसी लड़की है जो बेहिजाब जा रही, आप प्यार से समझाए ना। अच्छा, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करे कौन थे, पहले ये बोलिए, किसका देख के हमको करना है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करे थे वैसी करना, तो परफेक्ट जाते आप, है ना? और आमाल जो हमारे कबूल होंगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा किए थे वैसे ही करेंगे तो कबूल होंगे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरीके से किए थे? आप कोई भी उठ के, अरे इन्हों ऐसा क्यों करे, इन्हों वैसा नहीं हुआ था मामला, क्या हुआ था? आप पहले सोचे, अल्लाह ये मेरी कौम ऐसी क्यों हो जा रही, और रोए, वो चीज की तड़प रख के रोए और दुआएं करें, अल्लाह मुझे मौका नसीब फरमा कि मैं इन अल्लाह तेरे मैं इन अल्लाह मैं तेरे इन बंदों को दीन पहुंचा सकूं, अल्लाह मुझे मौका नसीब फरमा। कभी रोए हम उस रसूल के उम्मती हैं, कभी रोए कि जो है ना अल्लाह मुझे मौका दे दे काम करने का, अल्लाह मुझे मौका दे मैं दीन की खिदमत खूब करूं, अल्लाह मुझे मौका दे मैं खूब इल्म हासिल करूं, रोए कभी? तो फिर कैसे हम रसूल के उम्मती बने? हम कैसे कह सकेंगे हम वो रसूल के उम्मती हैं जो रसूल रोते थे रात रात भर, रोते थे ये बोल करके, अल्लाह
ये कौम का क्या होगा, आज वो हमारे अंदर दर्द ही नहीं है। अगर किसी के गुनाहों को हम देखते हैं, कैसी है देखो, गुनागार, बदकार, गलीज, छी, थू। या फिर शिकायतें करेंगे, मिल गया एक गुना किसी का, 10 के सामने बैठ के बोलेगी देखिए कैसा। सुकून नहीं होगा तो 25 लोगों के सामने बोलेंगे वो, उसने ऐसा गुना किया, उसने ऐसा गुना किया, उसने ऐसा। किसी का कुछ गुना दिखता है, दर्द महसूस करें अपने अंदर और उसकी सलाह की कोशिश करें। अगर उसकी सलाह आप नहीं कर सकती, जो कर सकता है उसको बोले। लेकिन ये नहीं कि सबको बोलते फिरे, तो नाऊज बिल्ला, अल्लाह हमें माफ करे, अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ करे, अल्लाह ताला हमें नेक तौफीक दे कि मेरी बहनों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरीके से गुनाहों को रोकते थे, उस तरीके से हमें भी रोकना है। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते, रो रो के दुआएं करते, रो रो के दुआएं करते और कहते कि अल्लाह अल्लाह मुझे मौका नसीब फरमा। तो मेरी बहन, अगर आपको कोई गुनाह दिख रहा है, अगर आप ये सोच के बोले कि चलो मैं भी जानती हूँ, इन्हों नहीं जानते, जाहिल है, और बोले नहीं करना जी ऐसा गलत है ये तरीका, ये रिफ्लेक्शन जो पड़ता ना, वेरी बैड इफेक्ट, कोई फायदा नहीं होता आपका बोलने का। उन्हों पलटा के तुम कौन होते बोलने वाले, मुंह बंद करो बोल। अब तू तू मैं होगी, बात बढ़ेगी, इसके बाद पता चलेगा कि आप गलती पे थे। मुझे, मैं क्या गलती करी, बाजी बोले थे, बोलो बोल के तो बोली। ऐसे तरीका नहीं होता। इसीलिए मैं कह रही हूँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरीके से बोले थे, आप दर्द रखते थे दिल में। इसलिए एक शायर ने बहुत खूब कहा ना, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताज के लिए कम न थे करोबियां, दरख पहाड़ चरिंद परिंद सब है ताज के लिए। इताअत यानी, ताअत यानी इताअत, इताअत के लिए तो सब है ना, सारी कायनात भरी पड़ी है, सब इताअत कर रहे हैं अल्लाह ताला। सूरज चांद सितारे से लेके, जंगल से लेके, पत्तों से लेके, परिंदों से, सब इताअत कर रहे हैं अल्लाह की। परिंदे को अल्लाह ताला हुक्म देता, तू सुबह निकल और शाम में पेट भरने की जिम्मेदारी मेरी है, पेट भरावा, तू वापस आ शाम पे डाली पे बैठ, तो बैठता नहीं, मैं जाके कचरे पे बैठता हूँ, नहीं मैं अपनी मर्जी से रात में फिरता हूँ, तलाश करता हूँ अपना रिस्क, बोल के चिड़िया नहीं बोलती। हाँ, उल्लू के बारे में है, उल्लू को रात में ढूंढना है, हर एक का अल्लाह ने रख दिया ना, तो इताअत के लिए तो कम ना है करो मियाँ। तो दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कम ना थे करो मियाँ। तो बहुत है ताअत के लिए करने के लिए। तो दर्द हमारे अंदर हो, वो दर्द के साथ अगर आप बोलेंगे, आपको तकलीफ होना, देख गुनाह को देखते चाहे आपको तकलीफ होना। और कैसे डॉक्टर बने आप, जो डॉक्टर अपने मरीज से नफरत नहीं करता, मर्द से नफरत करता है, परफेक्ट डॉक्टर। एक एक दाई जो होता है वो डॉक्टर होता है। आप हम तमाम उम्मत के डॉक्टर्स हैं, उम्मत मोहम्मदिया के डॉक्टर्स हैं। कैसे डॉक्टर, जो बुराई से नफरत करें, बुरे लोगों से नहीं। समझ आया? यानी हमको क्या करना है, हमको क्या करना है, आगे वाले की बुराई से नफरत हो, हमें आगे वाले से नफरत नहीं हो। वो बुराई से नफरत है आपको तो बोलेंगे कि ऐसा नहीं करो ना जी, अच्छा अच्छा नहीं लगता ना, ऐसा नहीं करो। देखो आप अगर ऐसे करेंगे, जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस्वा था, तरीका क्या बोलते थे कि उमेर साहबी थे, छोटे थे, बोले उमेर बहुत अच्छे हैं अगर ये कर लेते तो, वो अच्छे हैं, ये काम करते हैं, और भी ये करेंगे तो और अच्छे हो जाएंगे। हम क्या बोलते हैं, वो अच्छाइयों को अप्रिशिएट नहीं करते, जो नहीं करे उसके ऊपर धना धन डालते, और वो क्या फायदा वो करके, बोल के वो भी मार डालते उसका भी। तुम बोले तुम माँ की फरमा बरदारी नहीं करे, तुम्हारे नमाजें गार है, तुम वो, तुम्हारा फायदा फायदा ही नहीं है, तुम अच्छा ठीक है रोजा रह रही, उसकी कोई नमाज बिलफर्ज अल्लाह ना करे नहीं होना चाहिए, खजा हो गई तो खत्म गया तुम्हारा रोजा, नहीं हुआ तुम्हारा, फतवा दे देते। किसी से ऊंची आवाज में बात कर लिए तो ठीक है, ऊंची आवाज में बात करना बहुत गंदी हरकत है अपने बड़ों के साथ, बोले तुम्हारी नमाज चलेगी, बोले नमाज से ऊंची आवाज का ताल्लुक नहीं है, ठीक है फिर भी रोजे से कह सकते हैं कि आप अमदन अगर नमाज छोड़ती है तो इफेक्ट हो सकता, अल्लाह वालम। लेकिन ऊंची आवाज से कोई बदतमीजी से बात करे किसी बड़े से, भाई से, अपने बहन से, तो वो नमाज से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। यानी हम तमाम गुनाहों को नेकियों के एक दूसरे से जोड़ लेके खुद ही जोड़ लेते हैं, खुद ही डिस्कस कर लेते हैं, खुद ही फतवा दे लेते। जबकि रसूल का उसवा आप देखेंगे कि उमेर
इतने अच्छे अच्छे काम करते हैं, ये भी करते तो और अच्छा था, और अच्छा होता। तो उसवे रसूल हम देखें कि अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर का फरीजा कैसे अंजाम देते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कैसे उम्दगी के साथ, उम्दा नसीहत के साथ, उदउ इला सबीली रब्बिक बिल हिकमती वल मौइज़ति अल हसना, हिकमत के साथ और उम्दा नसीहत के साथ। हिकमत क्या है? हिकमत ये है कि फॉर एग्जाम्पल कोई आपे से बाहर होके फुल जोश में है, मेरे भाई की शादी है आज, आज मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, बाजा बजाऊंगा, नाचूंगा, पटाखे चलाऊंगा, उसको जाके बने सुनो सुनो अल्लाह ताला फरमाता है बाजू हटो बाद में सुन तो मत, तो ये मसलहत नहीं है। आपको पहले से पता चल गया है शादी में क्या क्या करने वाले हैं, पहले से ही पुल बांध दिए, एंड टाइम पे जाके उन्होंने जब खूब जोश में उछल रहे आप जाके वहां ठहर के बोल रहे हैं अल्लाह ताला फरमाता है बोलते बाजू हटो बोलते, फतकिर इन नफाती जिक्रा, आप उसी वक्त नसीहत करें जब नसीहत फायदेमंद होती है, पहले से प्रिपेयर करें, पहले से प्रिपेयर करें। और एक होता है कि मतलब इंसान वक्त नहीं देखता, हालात नहीं देखता, जज्बात नहीं देखता, और अल्लाह ताला फरमाता है बल्कि शुरू हो जाते, तो ऐसे नहीं करें, हालात बनाए पहले, हालात बनाए उसके बाद इंशाल्लाह उसको अच्छा। बाज वक्त क्या होता है कि बाज दीन की बातें इंसान को इमोशनल होके बोलना पड़ता बहुत ज्यादा, बाज वक्त क्या होता है हंसते बोलते बोलना पड़ता है ना, तो वो इतनी तो डॉक्टरी हमें आनी चाहिए क्यों? अच्छा वो कब आती पता है? नहीं भाई मेरे को नहीं आती, क्या बोल रहे हैं आप समझ में नहीं आता। अच्छा जब मुझे कोई इल्जाम डाल दे कि तुम बदकार हो, नऊज़ बिल्ला, कोई इल्जाम डाल दे बोले कि दे तुम बदकार हो, तो मैं मुखर्रिरा बन जाती हूँ, मैं वकील भी बन जाती हूँ, जज भी बन जाती हूँ, कि मैं अपने आप को सही साबित करने के लिए। करते कि नहीं? सभी करते। अगर नऊज़ बिल्ला आपको कोई बोले, कोई इल्जाम इल्जाम डाले आपके ऊपर, तो आप मुखर्रिरा भी बन जाती, जज भी बन जाती, वकील भी बन जाती, करते कि नहीं करते अपने डिफेंस में? नहीं, कौन बोले मैं ऐसी हूं, मैं ऐसी नहीं हूं, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने पूरा हम एक्सप्लेनेशन के साथ तकरीर कर देते। फिर ऐसे मौकों पे क्यों नहीं आता मेरे को, बल्कि हट जाते? नहीं, इंशाल्लाह इल्म हासिल करें, बल्लिगू बलो अन्नी आया, अल्लाह ताला बोले तुम पहुंचा दो, एक आयत ही क्यों ना हो, एक आयत भी सीखो आप, सीख के अच्छा उसका तर्जुमा ये है, उसकी तफहीम ये, उसका माना है, अच्छा पढ़ लो सीख लो, किसी को सुना दो, वही है पहुंचाना। तो पहुंचाना हमको लाजिम है। अच्छा आप जो जितना ज्यादा पहुंचाने की ख्वाहिश रखेगा उसको उतना ज्यादा मौके अल्लाह ताला अता करता, ये हम प्रैक्टिकली देखे सो, प्रैक्टिकली अगर मैं सोचूं अल्लाह मैं इतने लोगों को पहुंचाऊं तो अल्लाह ताला उतनी लोगों को पहुंचाता है ना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने क्या कहा था, तुम आवाज दो लोग आएंगे, हज क्या है तुम पढ़े थे ना हम, के तुम आवाज दो लोगों को लोग आएंगे, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये उसे आई मेरी आवाज वहां तक कैसे जाती, माइक नहीं है, सोशल मीडिया नहीं है, उस वक्त था कैसे सोशल मीडिया नहीं था, अल्लाह ताला ने कहा ए इब्राहिम तुम लोगों को आवाज दे के बुलाओ लोग आएंगे, तो लोग क्या बोलते, तो लोग क्या कहते हैं कि आप वसाइल और जराए को देखते हैं कि कैसे मैं पहुंचाऊंगी। देखिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम का उसवा भी हमारे सामने है, अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहा कि इब्राहिम आवाज दो लोग आएंगे, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आवाज दी, समीअना व अताअना, मैंने सुना और मैंने इताअत की, तो लोगों तक पहुंचाना अल्लाह की जिम्मे था, अल्लाह ने सारी दुनिया में उनकी आवाज पहुंचाई और लोग हज को सारी दुनिया से आते, जब से ही आते, अब है सोशल मीडिया अब आ रहे हैं ऐसा नहीं है, या फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सारे दुनिया से आते थे ऐसा नहीं था, बल्कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर में ही जब काबतुल्ला बने थे बनाए थे और हज का ऐलान करवाए थे तो वहां से लोग आते थे, सारी दुनिया से आते थे, सारी दुनिया से लोग उस जमाने में हजारों साल पहले भी आते थे, कहां पर? बैतुल्ला। तो मतलब क्या है बोलने का कि अल्लाह ने जो हुक्म आपको दिया है उस तरीके से आप करिए अल्लाह ताला आपको कामयाब करेगा। तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि अमर बिल मारूफ नहीं अन मुनकर करो, जरूरी है, तर्क करेंगे तो वो क्या होगा, गुनाह कबीरा, अगर नहीं करेंगे अल्लाह के दीन को नहीं फैलाएंगे, नेकी का हुक्म नहीं देंगे, बुराई से नहीं रोकेंगे, तो वो कबीरा गुनाह है। हदीस आती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए मैंने सुना, अब जरीर रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि अगर एक आदमी किसी कौम में बुरा काम करता हो और दूसरे लोग इसे रोकने की कुदरत रखते हो लेकिन ना रोके, तो ऐसे लोगों पर अल्लाह ताला मरने से पहले पहले अजाब नाजिल फरमाएगा, अबू दाऊद की हदीस। यानी आपके अंदर जुबान की ताकत है, अल्लाह अकबर। और एक आयत बताऊं इस जमीन में, मैं आयत क्या है,
इस जमीन में एक आयत है सूरतुल हूद में है। हाँ सूरतुल हूद में है, क्या फरमाता अल्लाह ताला, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वमा रब्बुका लियुहलिकल कुरा बिज़ुल्मिन व अहलुहा मुस्लिहून। अल्लाह नाहक बस्तियों पर, बस्तियों को तबाह नहीं करता जबकि उसमें इसलाह करने वाले मौजूद हैं। अल्लाह जुल्म के साथ बस्तियों को तबाह नहीं करता जबकि उसमें इसलाह करने वाले मौजूद हों। यानी क्या मतलब है इसका? अल्लाह ताला फरमा रहा है वमा रब्बुका लियुहलिकल कुरा, अल्लाह हरगिज भी वो बस्तियों को हलाक नहीं करता, वमा रब्बुका लियुहलिकल कुरा बिज़ुल्मिन, जुल्म के साथ, व अहलुहा मुस्लिहून, जबकि उसके अहल इसलाह करने वाले, यानी उसके रहने वाले। यानी अगर बंदा अपनी बस्तियों में इस्लाह का काम नहीं करता जहां रह रहा है, बस्ती से मुराद शहर भी हो सकता, गांव भी हो सकता, मोहल्ला भी हो सकता, स्ट्रीट भी हो सकता, घर भी हो सकता, जिस घर में, घर से शुरू करें, जिस घर में अमर बिल मारूफ नहीं मन का काम नहीं होता, यानी इंसान इस्लाह नहीं करता, एक दूसरे की इस्लाह नहीं कर ले रहे हम घर में, बहन भाई की इस्लाह नहीं करी, बहन भाई बहन की इस्लाह नहीं कर रहा, माँ बाप बच्चों की इस्लाह नहीं कर रहे, बच्चे माँ बाप की भी इस्लाह करना पड़ता बाज़ वक़्त, है ना, सही बताना पड़ता, रास्ता ये नहीं मम्मी आप गलत जा रहे हैं, ऐसा नहीं है, ये ऐसा है, बोलना पड़ता मिठास के साथ, प्यार के साथ, जैसे मैंने अभी कहा ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो उसवा था, बच्चों को अलग अंदाज से बोलते, बड़ों को अलग अंदाज से बोलते, उस अंदाज से बताएं इंशाल्लाह। तो बहरहाल अगर इस्लाह का काम घर में नहीं हुआ, इनू बिगड़े उनू बिगड़े, बड़े का देखा छोटा बिगड़ा, छोटे को देख के वो बाजू वाला बिगड़ा, पूरा घर बिगड़ जाता, बिगड़ता कि नहीं बिगड़ता, इस्लाह नहीं करेंगे सारा घर तबाह होता। तो ये चीजें आप माशरे पे भी सोचिए, सारे शहर पे भी सोचिए। अब जब गुनाहों का रेशा बढ़ते जाता, लोग नहीं रोकना छोड़ देते, अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर का काम करना लोग छोड़ देते, तो अल्लाह ताला उस वक्त हक के साथ उस बस्तियों को हलाक कर देता। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं हक के साथ उस वक्त उस बस्ती को हलाक करता हूं, मैं जुल्म नहीं करता। आसमान से खतरनाक बारिश नाजिल होती, जमीन से जलजले आते, खतरनाक बीमारियां अल्लाह ताला भेज देता, और पट्टा-पट हलाकतें होती। नहीं देखे हाल हाल में कोरोना में गिन नहीं सक रहे थे मैयतों, उतने लोगों के ऊपर वबा आई थी। कभी जलजले आए देखे ना, लैंडस्केप्स हुए लोग मर गए, जलजले आए लोग मर गए, तूफान की एक लहर, हमेशा तूफान लहरें आती समंदर की और आखिर में साहिल पे आकर थम जाती है, लेकिन एक वक्त ऐसा हुआ अल्लाह ने कहा कि एक सेकंड के लिए बढ़ जा, कुछ सेकंड्स के लिए वो लहरें आगे बढ़ी और कई लोगों को अपने मौत की आगोश में लिया, तबाहियां मच गई, तबाहियां। तो क्या होता है ये अल्लाह ताला बोले मैंने जुल्म नहीं किया इनके ऊपर, इन्होंने इसलाह का काम छोड़ दिया था तो मैंने हक के साथ उन्हें तबाह किया। अल्लाहुम्मा हफ़्ज़ना। आगे अल्लाह ताला बता रही कि और एक हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तिर्मिज़ी की हदीस है, हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम लोग अमर बिन मारूफ नहीं अनिल मुनकर करते रहो, वरना करीब है कि अल्लाह तुम पर अजाब नाजिल फरमा दे, फिर तुम इससे दुआएं करो, तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं करेगा अल्लाह। यानी अल्लाह अजाब को टला दे, अल्लाह अजाब को टला दे, लोग दुआएं करेंगे मर जाएंगे लेकिन अजाब नहीं टलेगा। तो वो वक्त आने से पहले अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर हमें करना है, नेकी का हुक्म देना है, बुराई से हमें रोकना है, तो ये लाजिम करें इंशाल्लाह मेरी बहनों। और इसके ताल्लुक से इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में भी बताएंगे, क्योंकि वक्त बहुत हो चुका इंशाल्लाह, इसीलिए इस दर्स के सिलसिले को यहीं पर हम रोकते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कहने और सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।